नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों आज हम रेस्पिरा सिरप के बारे में जानकारी लेंगे। आज हम रेस्पिरा सिरप क्या है, इसकी प्राइस क्या है, इसे कहाँ इस्तेमाल करते हैं, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, इसका डोसेज क्या है, इसके बेनिफिट्स और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानकारी लेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों रेस्पिरा सिरप एक कफ सिरप है यानी खांसी की दवा है। जिनो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ने इसे बनाया है। 100 ml की ये सिरप 26 रुपयों में सभी मेडिकल शॉप्स में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। रेस्पिरा सिरप के इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें एम्ब्रोक्सोल 15 mg, साल्बुटामॉल सल्फेट 1 mg और गाइफेंसिन 50 mg की मात्रा में होते हैं। रेस्पिरा सिरप का उपयोग बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे हुए बलगम को पतला करती है, जिससे ये कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। नाक बहना, छींक आना, आँखों की खुजली और आँखों से पानी बहना, गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से भी ये सिरप राहत दिलाती है। रेस्पिरा सिरप का उपयोग अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन, दमा, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी और बलगम वाली खांसी के उपचार के लिए किया जाता है। रेस्पिरा सिरप के डोसेज की बात करें तो 5 ml की मात्रा दिन में 2 से 3 बार आप इसे ले सकते हैं। छोटे बच्चों में 2.5 मिली दिन में 2 से 3 बार उम्र और रोग के हिसाब से डॉक्टर इसका डोसेज तय करते हैं। इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, मगर कुछ लोगों में मतली, उल्टी, गले में खराश, सीने में जलन, दस्त, सिर दर्द जैसे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो प्लीज़ आप इसका इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।